breathe, relax. बस बस रिलैक्स, ढीला छोड़ो। बहुत बढ़िया, बिल्कुल नहीं है। आपकी ये लेग लेंथ भी कम है। ये फेस डाउन करना। रिलैक्स रिलैक्स, बस बस बस। ये करना है ना, ये इसमें तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम। खड़े होना है। ऐसे करके आप ठीक है, जोन से बैठ हूँ सामने करो। ऐसी सांस लीजिए, मैं लीजिए, टेक अ डीप ब्रीथ, रिलैक्स। सांस लीजिए, रिलैक्स। एक साइड से आइए, एक साइड से, एक साइड से थोड़ा सा आगे और हल्का सा और आओ। पैर को ऐसे रखना और देखो ऐसे घूमना, कमर में घूमना, लेटे रहो थोड़ा सा अंदर इधर से कमर से और ऊपर देखो। हाथों में हाथ ऐसे, एक चीज़ ऐसी रहनी चाहिए, हाथों में हाथ ऐसे मिला। सेम पोजीशन।